नमस्कार स्वागत है फ्रेश वीडियो के साथ आपसे यह स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रिंगटोन फर्स्ट पोस्ट में। दोस्तों अगर आप फोन में नया रिंगटोन सेट करना पसंद करते हो और आप फोन में ऐसा रिंगटोन सेट करना चाहते हो जो किसी और ने अपने फोन में उस प्रकार का रिंगटोन सेट ना किया हो, किसी और के फोन के रिंगटोन के साथ आपके फोन का रिंगटोन मैच ना करे, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन के अंदर आपको लाखों यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे और यकीन मानिए जब आप उन रिंगटोन को फ़ोन में सेट करोगे और आपके फ़ोन में कॉल्स आएंगे या फिर नोटिफिकेशन आएंगे और आपके दोस्त आपके फ़ोन के कॉल रिंगटोन और नोटिफिकेशन ट्यून को सुनेंगे, वो ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे भाई ये तूने रिंगटोन कहाँ से लाया और कैसे सेट किया, चल हमें ही बता। अगर आपको जानना है वो कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे एप्लीकेशन से रिंगटोन को डाउनलोड करना है, कैसे फ़ोन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए न्यू रिंगटोन्स। दोस्तों यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट ज़रूर से कर देना। दोस्तों फोन में यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से ही एप्लीकेशन डाउनलोड करना ताकि आप सही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सको और ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखिए बहुत सारे आपको यहाँ पर पॉपुलर रिंगटोन्स मिलेंगे और यहाँ पर आप डाउनलोड देख सकते हो। देखिए यहाँ पर 1.5 मिलियन डाउनलोड्स, 1.4 मिलियन डाउनलोड्स, देखिए रिंगटोन काफ़ी डाउनलोड्स हुए हैं। देन यहाँ पर आपको ऊपर देखिए डिफरेंट कैटेगरीज मिलेंगे, पॉपुलर लेटेस्ट कैटेगरीज। सो यहाँ पर आप डिफरेंट कैटेगरी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर कैटेगरी वाइज रिंगटोन सिलेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको कोई रिंगटोन चाहिए यहाँ से आप सर्च करके रिंगटोन सर्च भी कर सकते हो। देन यहाँ पर पॉपुलर कैटेगरी में आई और इस कैटेगरी के अंदर आपको बहुत सारे पॉपुलर रिंगटोन्स मिलेंगे और यहाँ पर मैं किसी भी कैटेगरी से कोई भी रिंगटोन प्ले करके आपको नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो जाएगा। जो भी रिंगटोन यहाँ पर आपको पसंद आए बस यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप प्ले करके रिंगटोन को प्ले करके यहाँ से सुन सकते हो और यहाँ पर आप ये रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पर नीचे देखिए एक ऑप्शन है व्यू रिलेटेड रिंगटोन्स। ये रिलेटेड रिंगटोन्स जितने भी होंगे यहाँ पर आपको वो सभी रिंगटोन्स नीचे मिल जाएंगे। देन यहाँ पर इसे रिंगटोन में सेट करने के लिए बस यहाँ पर सेट रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सेट ऐसे रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और ये आपके फ़ोन के रिंगटोन में सेट हो जाएगा। इसे आप मैसेज अलार्म ट्यून में सेट कर सकते हो। तो इस तरीके से बड़ी आसानी से आप डिफरेंट यूनिक रिंगटोन को फ़ोन में सेट कर पाओगे। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।